आप अपने जीवन में 5 करोड़ 35 लाख रुपए बचा सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। बस एक चम्मच को गैस पर हल्का सा गर्म कर लो। अब गैस बंद करके उस गर्म चम्मच में डालो थोड़ा सा शहद, 1 चुटकी काली मिर्च और 1 चुटकी नमक। सभी को मिक्स करके अब इस गुनगुने मिश्रण को धीरे धीरे चाट लो। आपका पुराना से पुराना सर्दी, खांसी, जुकाम और गले का दर्द सब छूमंतर हो जाएगा। और ध्यान रहे, इसे लेने के बाद पानी बिल्कुल मत पीना। यह नुस्खा इतना असरदार है कि आपको दवा की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो अब देरी किस बात की, इसे आज ही बनाकर आप खुद लो और अपने बीमार बच्चों को भी दो और हमें फॉलो भी कर लो।